अस्सलाम अलैकुम नाजरीन। मैं हूं डॉक्टर बसमा और आप देख रहे हैं बसमा न्यूज़ चैनल। क्या आप बार बार बीमार हो जाते हैं? क्या आपको नज़ला, खांसी या कमज़ोरी जल्दी पकड़ लेती है? तो आज की वीडियो आपके लिए बहुत ख़ास है, क्योंकि आज हम आपको एक ऐसी कुदरती एंटीबायोटिक रेमेडी बताएंगे जो आपके जिस्म को अंदर से मजबूत बनाएगी। तो वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। हिस्सा 1, रेमेडी के अज्जा। इस ताकतवर रेमेडी के लिए आपको चाहिए 15 लहसुन के लौंग, 1 पूरा लीमू छल के समेत, 1 चम्मच हल्दी पाउडर, 100 ग्राम ताज़ा अदरक, 1/4 कप खालिस शहद, 1 चम्मच जैतून का तेल या नारियल का तेल, 5-6 चम्मच सेब का सिरका, 1 कप पानी। हिस्सा 2, बनाने का तरीका। अब बात करते हैं इसे बनाने के आसान तरीके की। 1 तमाम अज्जा को अच्छी तरह धो लें। 2 उन्हें ब्लेंडर में डालें। 3 1 से 2 मिनट तक अच्छी तरह ब्लेंड करें। 4 एक गाढ़ा मिक्सचर तैयार हो जाएगा। अब इसे एक शीशे के जार में डालें। ढक्कन अच्छी तरह बंद करें और फ्रिज में रख दें। याद रखें, ये रेमेडी वक्त के साथ और भी ज़्यादा ताकतवर हो जाती है। हिस्सा 3, इस्तेमाल का तरीका। बीमारी की पहली अलामत पर 3 से 4 चम्मच 1 शॉट ले। दिन में ज़्यादा से ज़्यादा 4 बार इस्तेमाल कर सकते हैं। बेहतरीन नताइज के लिए खाली पेट खाने से पहले ले। हिस्सा 4, हैरत अंगेज़ फ़वाइद। ये रेमेडी आपको देती है कुदरती एंटीबायोटिक असर, मुदाफ़ाती निज़ाम को मजबूत बनाती है, नज़ला, ज़ुकाम और खांसी में आराम, जिस्म से जहरीले मादे खारिज करती है, सोजिश कम करती है, तवानाई और ताकत बढ़ाती है। अहम एहतियाती तदाबीर। अगर आपको मैदे का मसला है तो कम मिकदार में इस्तेमाल करें। हामला ख़वातीन इस्तेमाल से पहले डॉक्टर से मशवरा करें। किसी भी एलर्जी की सूरत में फ़ौरन इस्तेमाल बंद कर दें। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैं हूं डॉक्टर बसमा, आपसे इजाज़त चाहती हूं। अल्लाह हाफ़िज़।